नमस्कार दोस्तों, आज हम ये जो अलग टाइप का कमोड आप देख सकते हो, इसके अंदर दीवार में फ्लश टैंक इंस्टॉल हुई होती है। तो ये स्विच है वो नहीं चलती है, उसके अंदर पानी फिल ही नहीं होता, वो टैंक में पानी नहीं भर रहा है। ये सिंपल इधर से सिर्फ खींचना है तो ये खुल जाता है। ये देखो, ये तो पुश बटन ही है, ये छोटा वाला बड़ा वाला। और उसके अंदर यहाँ पे ये जो वाल दिया हुआ है, इसको कुछ नहीं, सिर्फ हाथ डाल के उसको क्लॉकवाइज बंद कर देना है। हम जो स्क्रू भी जो कुछ भी खोलते हैं उसको अच्छी तरह से संभाल के रखना है। मेन तो एक कमोड का दरवाजा बंद रखिए, या तो अंदर गिर जाएगा, फिर मुश्किल हो जाएगी। ये डिश निकल गई। अभी अंदर की असेंबली खोलने के लिए आप देख सकते हो यहाँ पे ये नॉच दिया है, इसको हम एंटी क्लॉकवाइज करेंगे तो ये पूरी असेंबली बाहर आ जाएगी। अंदर की अटैचमेंट खोल देनी है, उसके बाद में ये इसको एंटी क्लॉकवाइज ऐसा घुमाना है तो ये खुल गया। आप इसको सिर्फ प्रेस करेंगे तो पूरा असेंबली बाहर आ जाएगा। मैं आपको जो बोल रहा था, ये नॉच के अंदर ये जो हुक है ये इस तरह से ऑपरेट करता है, तो ये जो है वो ये नॉच के अंदर फिट हुआ होता है। इसको पहले इसमें से निकाल देना होता है, बाद में एंटी क्लॉकवाइज हम घुमाएंगे तो पूरी असेंबली ये बाहर आ जाती है। सो सिंपल एंड ईजी। ये जो मेटल की नट है वो नहीं खुल रही, तो हम डायरेक्ट ये जो लेवल टैंक का जो ये प्लास्टिक का नट है उसको हाथ से खोल देते हैं। एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो नट खुल जाएगी और पूरा पाइप बाहर आ जाएगा। तो ये नट निकल जाएगा और फिर पूरी टैंक ये देखो बाहर आ जाती है इस तरह से। अभी हम ये टैंक को खोल के उसको क्लीन करते हैं ताकि ऑटोमेटिक पानी भरना शुरू हो जाए। अभी देखो पूरी असेंबली के ऊपर ये पानी की वजह से पूरा शार बच गए। ठीक है, अब पहले हम पूरी असेंबली खोलते हैं इसको। एक तो इसके अंदर ये जो ये वाल है, ये जो ऐसा बंद होके पानी यहाँ से जाता है, तो ये निकाल देते हैं। दूसरा ये फ्लॉट बाहर निकालते हैं साफ करने के लिए। ये क्लैम में से ऐसा ये खुल जाएगा, तो फ्लॉट ऐसा खुल गया, ये लो सेपरेट हो गया। तो फ्लॉट हम बाहर निकाल लेंगे ताकि हम अच्छी तरह से उसको क्लीन कर लेंगे। देखो ये टैंक के अंदर देखिए आप कितना कचरा भरा हुआ है, इसकी वजह से प्रॉब्लम आ रहा था। ठीक है, तो अभी हम इसको क्लीन कर रहे थे। देखो बढ़िया क्लीन हो रहा है, एकदम नए जैसा हो रहा है। मेरे ख्याल से ये भी फ्लॉट वाली है, यहां से पानी नीचे जाता नहीं था, वो ये टंकी खाली नहीं हो रही थी, इसकी वजह से पानी नहीं भर रहा था। वो भी नीचे पानी गिर रहा है, ये नीचे पानी पहले गिर नहीं रहा था, तो अच्छी तरह से क्लीन करेंगे तो और अच्छे से पानी गिरेगा। आप देख सकते हो ये अंदर अभी फ्लॉट वाल दिख रहा है, इसमें से पानी नीचे नहीं जा रहा और इसके अंदर कचरा है वो हम साफ कर देंगे। ये देखो अभी ये फ्लॉट वाल क्लीन हो गया तो टैंक में पानी भरना शुरू हो जाएगा, यहाँ से ड्रेन होगा। देखो अभी देखो पानी बढ़िया नीचे गिर रहा है, नीचे देखिए आप। तो ऐसा 4-5 साल में इसे एक बार क्लीन करना चाहिए हमको ये टैंक। दूसरा ये पानी ये साइड में से ये पाइप में से नीचे जाता है, पूरा पाइप अंदर से चौक है, उसको भी साफ अच्छी तरह से करना है। इसके ऊपर हमने ये लगा दिया। अब ये फ्लॉट वाल हमने जो निकाला था वो हमने क्लीन कर दिया है, वो भी अंदर डालते हैं। सिंपल है, इसके अंदर डाल देना है। और ये देखिए नॉच, ये नॉच के अंदर इस तरह से इसको फंसा देना है, हो गया। ये देखिए अभी ये जैसे ही पानी भरेगा तो ये फ्लॉट ऊपर होगा और यहाँ से ये बंद कर देगा, हमने जैसे दिखा है उस तरह से ये सब बंद होगा। वापिस निकाले, देखो फ्लैट ऊपर आएगा, ये अंदर है, तो जैसे फ्लॉट ऊपर आएगा ये बाहर आ जाएगा और इसको पानी बंद कर देगा। इस तरह से ओपन क्लोज होके पानी को लेवल प्लॉट मेंटेन करता है।
तो अब ये जो फ्लॉट वाल असेंबली है उसको हम लगा देते हैं। कुछ नहीं करना है, सिंपली ये देखिए इसको इस तरह से लगा देना है। और ये नट को क्लॉकवाइज फिट करना है। ये फिट हो गया। अभी पानी यहां तक आ गया है, लेकिन फ्लॉट हमने ऊपर रखा है तो पानी नीचे नहीं आ रहा। जैसे मैं फ्लॉट नीचे करूंगा, ये देखो पानी आने लगा। जैसे ही ये नीचे की अंदर की टैंक भर जाएगी, ये फ्लॉट वाल धीरे धीरे ऊपर होगा और ये इस तरह से फ्लॉट ऊपर होगा, यहाँ से पानी आना बंद हो जाएगा। इस तरह से ये फ्लॉट वाल पानी का लेवल मेंटेन करता है। इसे लगाने के बाद अंदर जाएगा नहीं, इसके लिए पहले ये टैंक को अंदर डाल लेना है। हाँ, पहले देखो टैंक को अंदर डाल दिया, उसको फिर हमने वापस हिस्सा बाहर निकाला और यहाँ पे अभी हम ये नट लगा देते हैं। अभी नट को ऐसा क्लॉकवाइज घुमा के लगा देना है। हो गया। अभी ये जो टैंक है, ये जो उसका क्लैंप है, ये काला वाला ये क्लैंप सामने ये नॉच में, बराबर, ये देखो ये नॉच है, इसमें से टैंक ऐसा बाहर निकल आता है और इसको इस तरह से टैंक को ऐसा लगा देना है। लग गया, हो गया। हमने पानी शुरू कर दिया है। आज आवाज सुन सकते हो और पानी भी अंदर भर रहा है। अब देख सकते हो ये नीचे पानी गिर रहा है। जैसे ही फ्लॉट ऊपर आएगा तो ये पानी गिरने का बंद हो जाएगा। तो बंद हो गया। अभी पानी अंदर नहीं गिर रहा है क्योंकि हमारा फ्लॉट ने उसको बंद कर दिया। तो अभी जैसे ही हम ये फ्लश खोलेंगे तो वापिस पानी चालू हो जाएगा। तो ये फ्लश खोलने के लिए क्या करना है, सिंपली इसको हम ऐसा ऊपर करेंगे। ये उठाया, पानी सब निकल गया, वापस पानी गिरना चालू होगा। इस तरह से भी ऑटो में ऑन ऑफ होके पानी भरेगा और खाली होता रहेगा। यानी हमारा जो टैंक में जो पानी नहीं आ रहा था, ये हमने सर्विस करने के बाद फ्लॉट वाल अभी अच्छी तरह चल रहा है। तो दोस्तों, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। पहले तो हम ये जो नॉच है, ये जहाँ पे स्क्रू लगता है वो लगा देते हैं। ये हमने डाला असेंबली और इसको ऐसा हमने एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज ऐसा घुमा देना है। ऐसा, ये देखो इसमें स्क्रू लग जाते हैं। तो हमको ये जो है नॉच, ये हमको इसके अंदर फंसा देना है। देखो हमने ये नॉच लगा दिया अंदर, ये बाहर निकाला हमने ऐसा, नीचे वाले नॉच में ऐसा नीचे लगा दिया और ऊपर थोड़ा ऐसा दबा दिया, हो गया। अभी हाँ, ये जो है इसको हमको क्लॉकवाइज घुमा देना है, तो ये हो गया। ये सिंपल सेफ्टी प्लेट थी जो हमने नहीं दिखाई थी, इंसर्ट करनी है, हो गया। और उसके ऊपर हमको ये हमने जो प्लेट निकाली थी वो प्लेट हम लगा देंगे। इस तरह से प्रेस करना है और सिंपली ये दो स्क्रू हमको लगा देने हैं। सो सिंपल। तो दोस्तों, इस तरह से खुद सब चीजें रिपेयर करिए और पैसे बचाइए। और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। चलो, अब ऊपर का ये जो कवर है ये भी हम लगा देते हैं। सिंपली इसको ऐसा प्रेस करना है, हो गया। अभी हम ये दबाएंगे तो फ्लश शुरू हो जाएगा, हो गया। और ऑटोमेटिक पानी अंदर वापिस गिरना चालू होगा। जो हमारी टंकी नहीं भर रही थी, अभी टंकी भरना शुरू हो गया है। तो दोस्तों, अब ये जो पानी नहीं आ रहा था टंकी के अंदर, पानी भरना शुरू हो गया है। अब आवाज सुन सकते हो और इसका ऑपरेशन भी हो रहा है। थैंक यू।